भाई, हम तो आजकल अपने आसपास सोने वालों के खर्राटों से बहुत परेशान हैं। क्या आपका भी यही हाल है? तो आइए आज देखते हैं कि कुछ लोग खर्राटे क्यों लेते हैं। दरअसल नींद के दौरान हमारी गर्दन की मसल्स रिलैक्स हो जाती है, लेकिन कभी कभी जैसे शराब पीने, कुछ दवाएं लेने आदि के बाद मसल्स इस हद तक रिलैक्स हो जाती हैं कि गले में ऊपर की ओर हवा आने जाने वाला रास्ता आधा बंद हो जाता है। इस वजह से नाक और गले से हवा का रास्ता ब्लॉक हो जाता है, जिससे आसपास के टिश्यूज वाइब्रेट करते हैं और बेकार सी आवाज प्रोड्यूस करते हैं, जिसे हम खर्राटे कहते हैं।